दोस्तों वीडियो पूरा देखना, बहुत ही मजा इसीलिए आएगा। तुम्हारा दवाई नहीं कराने आते हैं हम। भाई इस बार यार ले चलो भाई, दवा करा दो। ये क्या हो गया? भाई मैंने इसका मुंह बंद कर लिया, इससे पहले ये खांसे तू ऑटो रुका। भैया हॉस्पिटल चलोगे? हाँ भैया चलेंगे, बैठो। चलो भाई, देखो अब मैं क्या कर। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अबे तुम ऊपर कहाँ पहुँच गए? अरे यार नीचे उतारो इसको, सीट पे बैठाओ। ऐसा है, अब तक फालतू टाइम नहीं हमारे पास। बैठना बैठो ना, हम जा रहे हैं। भैया तनिक देर रुकिए, बैठ रहे हैं। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ दोस्तों है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। तो मैं मेरा ऑटो कहाँ गया? ऐसी और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना।